आज हम आपके द्रोणा हेरिटेज फार्म में आए, हमें बहुत अच्छा लगा। ये मोर यहाँ पर बोल रहे हैं, तो क्या ये स्पेशल आज यहाँ आए हुए हैं क्या? नहीं नहीं, ये हमेशा बोलते हैं मोर। यहाँ पर तो 500-600 मोर हैं और इनकी आवाज़ें हमेशा आती रहती हैं। और आप रात के टाइम आओगे, शाम को 8-9 बजे 10 बजे या सवेरे 5-6 बजे जब उठते हैं, बहुत ही ज़्यादा आवाज़ें आती हैं और ऐसा लगता है कि आवाज़ें जो मोरों की आ रही है कि कुछ स्वर्ग से आ रही हों अच्छे में। ऐसे कहीं भी मोर पूरे हरियाणा में मैं कहता हूँ शायद नहीं होंगे कहीं एरिया के पास। तो ये हरियाली हमें दूर तक दिखाई दे रही है। बरसात के मौसम में इतनी हरियाली हो गई है क्या यहाँ पर? नहीं, ये हमेशा ऐसी हरियाली रहती है। बरसात के मौसम में भी नहीं, ये गर्मियों में भी ऐसी हरियाली थी पूरी तरह से। यहाँ पर इतनी अच्छी इतने पेड़ हैं लाखों के, आके बैठने के लिए यहाँ इतने इन पेड़ों से इतनी ठंडक रहती है कि यहाँ एसी वगैरह की भी, पंखे की जरूरत नहीं पड़ती है, आकर के सब बैठ सकते हैं। और इतनी अच्छी ऑक्सीजन आती है इनसे, पूछो मत। और हम कुछ दिन के बाद यहाँ बहुत ज़्यादा फूल भी खिल जाएंगे। तो फरवरी मार्च में बहुत ज़्यादा फूल तो होंगे और इसके फूलों के महक के भी पौधे हैं, एकदम से आप घुसोगे तो बहुत ज़्यादा अभी भी महक आ रही है और इससे भी ज़्यादा महक आएगी। ये छोटे छोटे पौधे में लगाए हुए हैं, ये सारे महक और फूलों के हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तकरीबन कितने पेड़ होंगे यहाँ पर? यहाँ लाखों के करीब पेड़ हैं, उसे ऊपर हो सकते हैं और लगाए जा रहे हैं वहाँ हर जगह। तो पेड़ों के बहुत बड़े बड़े पेड़ होंगे, उन्हीं पे मोर बैठते हैं। मोरों के घर वही होते पेड़ होते हैं जी। हाँ। अगर कोई यहाँ पे रहना चाहे, मैं यहाँ पे रहना चाहूँ तो कैसे रह सकते हो? आप यहाँ रह सकते हो, हमारी भी जगह बना रहे हैं कलम में, रह सकते हो। यहाँ बहुत अच्छी क्लब है, स्विमिंग पूल भी है और अपना भी एक मिनी फार्म हाउस से बड़ा घर लेकर के आप बना करके रह सकते हैं। और कोई भी इसी तरह से कोई भी रहना चाहे आराम से रह सकता है। कितने पैसे देने पड़ेंगे हमें? यहाँ के बहुत सस्ते रेट है। शहर का तो 100 गज का प्लॉट में आपको यहाँ तो 2 कनाल का 12 से 10 गज का प्लॉट मिल जाएगा। एक सबसे बड़ी समस्या जब हमारे शहर में आ रही है कि वहाँ पे शुद्ध पानी नहीं मिलता है और गाय का या भैंस का दूध शुद्ध नहीं मिलता है, उसके कारण हमें नकली घी भी खाना पड़ रहा है। उसका कोई यहाँ पर आप समाधान दे सकते हैं? यहाँ पर बहुत अच्छी जगह है, हमने भी गाय रखी हुई है और कई बड़ी अच्छी गाय रखी हुई है। यहाँ पर एक गाय भी रख सकते हैं, भैंस भी रख सकते हैं और उसी अपनी ज़मीन में जो सब्जी वगैरह भी उगा सकते हैं। जो आजकल आप ठीक कह रहे हैं कि दूध सही नहीं मिलता, मिलावटी दूध आ रहा है, 60% तो यूरिया का दूध आ रहा है। तो दूध कहाँ है जब देने वाले लोगों के लिए? ये सब मिलावट है, उसी से बीमारियाँ चल रही हैं। अपनी गाय भैंस रखते हैं, सब्जी उगा सकते हैं, ऑर्गेनिक खेती बाड़ी भी कर सकते हैं। जी। अभी कोई है यहाँ पर जो इस तरह का काम कर रहा हो, ऑर्गेनिक खेती, गाय का काम? यही कई है यहाँ पर जो अपने ऑर्गेनिक खेती भी कर रहे हैं। गाय के 10-12 गाय भी रखी हुई है और सब्जियाँ वगैरह उठा रहे हैं। कई अपने घर में सब्जियाँ यहीं से खाते हैं, गाय का दूध भी ये भी यहीं से लेकर पीते हैं। और हमने भी गाय रखी हुई है और ऑर्गेनिक खेती बाड़ी भी हम कर रहे हैं। कोई व्यापार भी शुरू किया जा सकता है इस जगह पर? हाँ, किसी तरह कोई भी कर सकते हैं। व्यापार की बड़ी अच्छी जगह है यहाँ से, तो हर सुविधा है यहाँ पर। बिजली है, पानी बहुत अच्छा है, बिजली 24 घंटे की है। बैठ के अपने ऑफिस बना सकते हैं, बैठ करके गाय अपना व्यापार कोई भी शुरू करो यहाँ से। यहाँ आएंगे लोग और भी देख करके बड़े खुश होंगे, ऐसी बड़ी जगह हरियाली देख करके। बाग भी है यहाँ पर, हर तरह के फूल वो लग रहे हैं, वो फल लगे हुए हैं हर तरह का। बहुत अच्छी जगह है और ये जो भी यहाँ रहेगा कम से कम 20-25 साल उसके ऊपर बढ़ जाएगी। हम या कोई और भी यहाँ रह भी सकता है, साथ ही यहाँ पे ऑर्गेनिक खेती, अपने लिए सब्जी उगा सकता है, गाय भैंस का पालन भी कर सकता है, इसी के साथ कोई व्यापार भी कर सकता है। कुछ यहाँ सब कुछ हो सकता है। अपनी गाय भैंस रखो और खेती बाड़ी करो। एक ही लड़का उनको गाय भैंस का खेती बाड़ी का काम कर सकता है। आपको सब्जी शुद्ध मिलेगी, दूध भी सही मिलेगा, घी भी सही मिलेगी और व्यापार में भी यहाँ कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये सब ग्रेटर नोएडा से बहुत नज़दीक है, 5-10 मिनट का रास्ता है। और ये पहले एक पुल बन ही रहा है, 2 पुल और मंजूर हो गए, मेट्रो भी आ रही है। यहाँ से एयरपोर्ट जो जेवर का बन रहा है वो 10-15 मिनट का रास्ता है, यहाँ वो नज़दीक है। तो आप अपनी उम्र से इतने कम लग रहे हैं, क्या ये ऑर्गेनिक खेती का ही जादू है? नहीं, ये ज़्यादातर तो ये है कि हमें पूरी तरह से ये पेड़ पौधों की जो ऑक्सीजन जो मिलती है ना, और पानी यहाँ का बहुत अच्छा है, उसकी वजह से बहुत कम बीमारियाँ होती हैं और उम्र भी कम हो जाती है। मैं तो कह रहा हूँ ऐसे भी किसी भी कभी 20-25 साल जो भी यहाँ रहेगा उसकी उम्र ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी यहाँ का। जो और भी अभी 1 लाख के पेड़ है, मेरा इरादा है 5 लाख पेड़ लगाने का यहाँ का। अभी आप 55 एकड़ ज़मीन बता रहे हैं यहाँ पर, कितने ऐसे आपने यहाँ पर फार्म हाउस है जो आपके लोग रह रहे हैं और कितने बचे हैं? अभी 8-10 में रह रहे हैं फार्म हाउस में, अपने अच्छे बना के फार्म हाउस बना कर रह रहे हैं। और अभी मेरे पास बहुत कम बचे हुए हैं, 5-7 ही और बचे होंगे और कोई ले सकता है। लेकिन मैं और भी ज़मीनें खरीद रहा हूँ, उनमें भी बड़ी अच्छी जगह। यहाँ पर हर चीज़ है, यहाँ पर हर फैसिलिटी है, सीवर लाइन है, वाटर लाइन है, रोड्स हैं, पेड़ पौधे हैं और दूसरे पक्षी भी हैं यहाँ पर, जैसे खरगोश है, बतख हैं, कोयल है
ईमू हैं और हर तरह से उनको भी यहाँ बिल्कुल प्रकृति के नियम से हम चल रहे हैं। यहाँ के ऑनर रूप सिंह नागर जी ने बताया त्रोड़ा हेरिटेज फार्म में कुछ ही फार्म हाउस बचे हैं। आप चाहे तो इन्हें जल्दी से खरीद सकते हैं और यहाँ पर वीकेंड पर रहने के लिए आ सकते हैं। जितना ज़मीन आप शहर में लेते हैं जितने रुपए से, उतने ही रुपए में यहाँ पे 1200 गज, ठीक कहा ना मैंने? 12-10 2 कनाल मिल जाएगी। हाँ। 2 कनाल जमीन आपको मिल जाएगी जिसमें आप यहाँ पर फार्म हाउस बना सकते हैं। घर के साथ किसी भी प्रकार का व्यापार भी कर सकते हैं। जैसे आजकल गाय पालन का व्यापार बहुत अच्छा चल रहा है, जिससे आपको शुद्ध दूध प्राप्त होगा, घी मिलेगा उससे। इसी के साथ हम आपका धन्यवाद करते हैं, आपने हमसे बात करी। थैंक यू, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।